بسم الله الرحمن الرحيم. माय नेम डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम. आई एम योर बायोलॉजी टीचर जमील अमन समो. टुडे इज माय थर्ड लेक्चर चैप्टर नंबर 2 बायोमॉलिक्यूल्स एंड टुडे वी विल स्टडी द परसेंटेज ऑफ वेरियस बायो एलिमेंट्स इन ममालियन सेल एंड बैक्टीरियल सेल. आफ्टर इट वी विल स्टडी द रोल ऑफ वेरियस मेजर बायो एलिमेंट्स इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स. So we first study the percentage of various biomolecules in mammalian and prokaryotic cells. First of all, we had studied about the water. Water is the most abundant component of protoplasm. The protoplasm of bacterial cell as well as mammalian cell contains 70% of water. After water, the protein molecules are most abundant components in the cell, whether it is the prokaryotic cell of bacteria or eukaryotic cell of typical mammal. The percentage of protein in bacterial cell is 15 and the percentage of protein in mammalian cell is 18. It means after water, the most abundant component of the cells is protein. Then carbohydrate, the percentage of carbohydrate in bacterial cell is 3%, whereas the percentage of carbohydrate in mammalian cell is 4%. Means after water and protein, the third abundant component in the bacterial and mammalian cell is carbohydrate. After which we will study the percentage of lipids. The percentage of lipid in bacterial cell is 2% and in mammalian cell is 3%. The amount of DNA in bacterial cell is 1% and that in mammalian cell is 0.25%. The percentage of RNA in bacterial cell is 6% and in mammalian cell is 1.10%. Other organic compounds except protein, carbohydrate, lipid, DNA and RNA, which exist in conjugated forms, is 2% in bacterial cell as well as in mammalian cell. Whereas the inorganic ions like sodium, potassium, calcium and other inorganic ions in bacterial cell as well as mammalian cell is 1%. So this is the comparative percentage of various biomolecules in bacterial cell and in mammalian cell. You have to remember this percentage of various biomolecules in bacterial as well as mammalian cell so that you may attempt the MCQs regarding the percentage of biomolecules. Now we will study the properties and functions of bioelements. You know that there are 118 elements in periodic table, out of which the major bioelements are 6. The number of major bioelements is 6, which are number 1 carbon, number 2 oxygen, number 3 hydrogen, number 4 nitrogen, number 5 phosphorus and number 6 sulfur. Carbon, oxygen, hydrogen, nitrogen, phosphorus and sulfur, these are basic or fundamental 6 bioelements on which the structure and functions of living system depend. What about the carbon? Carbon is the element of periodic table that has atomic number equal to 6 and atomic mass number equal to 12. No any organism obtain carbon in elemental form or atomic form, but the form of utilization of carbon is carbon dioxide. Organisms obtain carbon from a compound called carbon dioxide. Which organism directly use carbon dioxide? They are autotrophs. We photosynthetic autotroph in JK carbon dioxide ma carbon hasil kanain. Process mein, process jo nalwa hai photosynthesis.
छाजे लाइ हासिल कंदा आहिनि कार्बन, त जीअं हू कार्बोहाइड्रेट जो स्केलेटन ठाहे, कार्बोहाइड्रेट जेके हूंदा आहिनि उन्हनि जो स्केलेटन कार्बन बेस्ड हूंदो आहे, उन्हनि जे चेन में जेके कार्बन जा आइटम हिक ॿिए सां लिंक्ड हूंदा आहिनि उहे कार्बन जा आइटम किथां ईंदा आहिनि, कार्बन डाइऑक्साइड मां ईंदा आहिनि। पोइ ऑटोट्रॉफ जेके टेरेस्ट्रियल हूंदा आहिनि उहे कार्बन डाइऑक्साइड ऑब्टेन कंदा आहिनि एयर मां थ्रू स्मॉल पोर्स इन देयर लीव्स कॉल्ड स्टोमेटा। ऐं उहे ऑटोट्रॉफ्स जीअं यूग्लिनोइड्स आहिनि, कुझु स्मॉलर माइक्रोस्कोपिक एल्जी आहिनि, त उहे वरी हासिलु कंदा आहिनि कार्बन डाइऑक्साइड पाणीअ मां जेका उनमें डिज़ोल्व हुजे। त डिज़ोल्व कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम वाटर आर कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट इन एयर इज़ डायरेक्टली यूटिलाइज्ड बाय ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज़म्स फॉर द फॉर्मेशन ऑफ स्केलेटन ऑफ कार्बोहाइड्रेट ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। सो वी हैव डिफाइंड द रोल ऑफ आर फंक्शन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड प्रोवाइड कार्बन इज एलिमेंट which is the main constituent of organic compounds. It is used in the process of photosynthesis. What about the percentage of carbon in human body weight? By weight, human body contain 18.5% carbon. What about the oxygen? Oxygen is the element of periodic table that has atomic number 8 and atomic mass number 16. Oxygen is used by all living organisms in the process of cellular respiration or aerobic respiration, which occurs in mesosomes of prokaryotic cells and in mitochondria of eukaryotic cells, where food is oxidized to liberate majority of moles of ATP for the various activities of organisms. So we have mentioned the function of oxygen. It is used in aerobic respiration and in human body. The oxygen exists by weight. 6.5% of human body contain oxygen by weight. Third element is hydrogen. Hydrogen is that element that has atomic number 1 and atomic mass number also 1. It has three main isotopic forms: protium, deuterium and tritium. Hydrogen that is atomic number 1 and atomic mass number 1 is referred to as light or ordinary hydrogen. That ordinary hydrogen is mostly used by organisms in biochemical process. Actually, hydrogen exists in homo diatomic molecular form. Its formula is H2. But no any organism directly obtain hydrogen in gaseous form, but the form of utilization of hydrogen is water. Organisms obtain hydrogen for biochemical process from water. So water is the source of hydrogen in biochemical process, where this water is used as a source of hydrogen donor. It is used in the process of photosynthesis, during which there is the formation of glucose. The glucose is formation thindi a photosynthesis mein, ऐं फोटोसिंस में कार्बन डाइऑक्साइड खे रिड्यूस करण जे लाइ वाटर पंहिंजी हाइड्रोजन डोनेट कंदो आहे। लिहाज़ा असां चई सघूं था त वाटर वर्क एज़ हाइड्रोजन डोनर आर वाटर एक्ट एज़ रिड्यूसिंग एजेंट ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस। इन खां बाद में एलिमेंट आहे नाइट्रोजन। नाइट्रोजन उहो एलिमेंट आहे जंहिंजो एटॉमिक नंबर 7, एटॉमिक मास नंबर 14 आहे। नाइट्रोजन जो सोर्स नाइट्रेट या अमोनियम आयन हूंदा आहिनि। ऐं नाइट्रोजन एक्चुअली हवा जो मोस्ट अबंडेंट कंपोनेंट आहे। 78% ऑफ द एयर इज़ नाइट्रोजन। नाइट्रोजन खां पोइ ॿिए नंबर ते 21% ऑक्सीजन हूंदो आहे ऐं कार्बन डाइऑक्साइड जी परसेंटेज हूंदी आहे 0.03% एयर में। पर को बि ऑर्गेनिज़म ऑक्सीजन वांगुरु नाइट्रोजन बि डायरेक्ट एयर मां गेन न कंदो। एक्चुअली नाइट्रोजन एयर मां एटमॉस्फेयर मां फिक्स थींदी आहे। किथे फिक्स थींदी आहे? सॉइल में। सॉइल में जेका नाइट्रोजन फिक्स थींदी आहे उहा या नाइट्रेट जे फॉर्म में हूंदी आहे या अमोनियम आयन जे फॉर्म में हूंदी आहे। ऐं ऑर्गेनिज़म जेके ऑटोट्रॉफ हूंदा आहिनि, स्पेशली प्लांट, उहे पंहिंजे रूट जे थ्रू नाइट्रोजन गेन कंदा आहिनि ऐं नाइट्रोजन गेन करे उनखे यूटिलाइज कंदा आहिनि फॉर द सिंथेसिस ऑफ नाइट्रोजीनियस कंपाउंड्स। हाणे ॾिसणो पवंदो त उहे नाइट्रोजीनियस कंपाउंड कहिड़ा आहिनि जिन जे ठहण जे लाइ नाइट्रोजन एसेंशियल कंपोनेंट आहे। त असांखे नज़र ईंदो उहे कंपाउंड जिन जे लाइ नाइट्रोजन ज़रूरी आहे, जेके नाइट्रोजीनियस कंपाउंड आहिनि, जिन खां सवा जेके नाइट्रोजन खां सवा नथा ठही सघनि। उन में हिकु आहे प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड्स, अमाइनो एसिड्स, हार्मोन्स, एंजाइम्स, ही अहिड़ा कंपाउंड आहिनि। इवन क्लोरोफिल, क्लोरोफिल खे ठाहिण जे लाइ बि नाइट्रोजन जी ज़रूरत हूंदी आहे।
The chlorophyll, nucleotide, enzyme, hormones, nucleic acids, DNA, RNA, these are collectively called as nitrogenous compound. अगर प्लांट मटीरियल के ऑटोट्राफ के नाइट्रोजन की सप्लाई बंद थी वे तो ये नाइट्रोजनस कंपाउंड ठहंदा. वॉट अबाउट द एनिमल्स? एनिमल नाइट्रोजनस कंपाउंड गेन कंदा आहिनि प्लांट्स मां, जेके जिनके चवंदा आहियूं असां हर्बीवोर्स या प्राइमरी कंज्यूमर. उहे छा कंदा आहिनि? बूटनि खे खाई करे उन मां नाइट्रोजनस कंपाउंड हासिलु कंदा आहिनि ऐं पंहिंजो प्रोटीन वग़ैरह ठाहींदा आहिनि नाइट्रोजनस कंपाउंड. उन्हनि खे वरी कार्निवोर्स जॾहिं खाईंदा आहिनि त उहा नाइट्रोजन ट्रांसफर थींदी आहे थ्रू फूड चेन. इन खां बाद में असां वटि एलिमेंट आहे फॉस्फरस. फॉस्फरस वो एलिमेंट है पीरियाडिक टेबल जो जिनको एटॉमिक नंबर 15 और एटॉमिक मास नंबर 31 हों. मेजर फॉर्म ऑफ फॉस्फरस यूटिलाइजेशन इज फॉस्फोरिक एसिड उज फार्मूला H3PO4 विच कैन आयोनाइज टू प्रोड्यूस H2PO4 आर HPO4. सो फॉस्फरस इज एसेंशियल फॉर द फॉर्मेशन ऑफ फॉस्फोराइलेटेड प्रोडक्ट्स. अड़ो प्रोडक्ट जैमें फॉस्फोरस हों के फॉस्फोराइलेटेड प्रोडक्ट्स चबो. एग्जाम्पल्स फॉस्फोलिपिड है, ATP आ, एडीनोसाइन ट्राइफॉस्फेट आ, ADP आ, AMP आ, न्यूक्लियोटाइड्स आहिनि या न्यूक्लिक एसिड्स आहिनि या को एंजाइम्स आहिनि, उन्हनि खे ठाहिण जे लाइ ज़रूरत हूंदी आहे फॉस्फोरस जी. त असां मेंशन कयो इट इज़ अ पार्ट ऑफ न्यूक्लिक एसिड्स, ATP, NAD, NADP, को एंजाइम्स एंड फॉस्फोलिपिड. अगर फॉस्फोरस जी सप्लाई ऑर्गेनिज्म खे बंदि थी वञे त फॉस्फोराइलेटेड प्रोडक्ट्स न ठही सघंदियूं. ऐं फॉस्फोरस जो जेको परसेंटेज हूंदो आहे, हाणे असां मेंशन कयोसीं ह्यूमन बॉडी में बाय वेट कार्बन घणा परसेंट आहे 18.5, ऑक्सीजन घणा परसेंट आहे 6.5%, हाइड्रोजन घणा परसेंट आहे 9.5%, नाइट्रोजन घणा परसेंट आहे 3.3% ह्यूमन बॉडी वेट में. उन खां अलावा फॉस्फोरस जो परसेंटेज हूंदो आहे 1%. उन खां बाद में आहे सल्फर. सल्फर उहो एलिमेंट आहे जंहिंजो एटॉमिक नंबर 16, एटॉमिक मास नंबर 32 आहे. SO4 जे फॉर्म में सल्फर ऑर्गेनिज्म यूटिलाइज कंदा आहिनि ऐं इहो ठाहींदड़ जुदो हूंदो आहे स्पेशली कुझु प्रोटीन जो ऐं कुझु कोएंजाइम्स जो. त कोएंजाइम ऐं प्रोटीन खे ठाहिण जे लाइ, छो त कुझु प्रोटीन हूंदियूं आहिनि जंहिंमें डाइसल्फाइड बॉन्ड हूंदो आहे, डाइसल्फाइड बॉन्ड खे ठाहिण जे लाइ सल्फर जी ज़रूरत हूंदी आहे. त अहिड़ियूं प्रोटीन्स जंहिंमें डाइसल्फाइड बॉन्ड हुजे उन्हनि में सल्फर हूंदो आहे. ऐं उन खां अलावा केतिरा ई कोएंजाइम आहिनि जंहिंजी एक्टिविटी खे जेको आहे इनक्रीज़ करण जे लाइ सल्फर घुरबल हूंदो आहे, उनजो कॉन्स्टिट्यूएंट हूंदो आहे. त सल्फर जेको आहे उहो कॉन्स्टिट्यूएंट आहे कोएंजाइम जो ऐं कुझु प्रोटीन्स जो. ऐं सल्फर जी जेका परसेंटेज हूंदी आहे इन ह्यूमन उहा हूंदी आहे 0.3%. सो दिस इज़ द परसेंटेज फंक्शंस मालिकुलर फॉर्म ऑफ यूटिलाइजेशन एटॉमिक नंबर एंड वेट एंड एलिमेंट. सो वी हैव डिस्कस वेरियस एलिमेंट्स अलॉन्ग विद देयर एटॉमिक नंबर, एटॉमिक वेट, देयर मालिकुलर फॉर्म ऑफ यूटिलाइजेशन, देयर फंक्शंस एंड देयर परसेंटेज बाय वेट इन ह्यूमन बॉडी. सो यू हैव टू मेमोराइज दिस परसेंटेज, दिस फॉर्म ऑफ यूटिलाइजेशन एंड ऑल द फंक्शंस इन विच दे आर रिक्वायर्ड. सो दिस इज सफिशियंट फॉर टुडे एंड वी विल स्टार्ट द नेक्स्ट लेक्चर, दैट इज द स्टडी ऑफ कार्बन एलिमेंट, आफ्टर विच वी विल स्टडी द वेरियस टाइप्स ऑफ बॉन्ड्स दैट कार्बन कैन फॉर्म विद कार्बन एटम्स एंड अदर एटम्स. And we will study the various types of chains that carbon can form and about the catenation of carbon. So inshallah, see you in next lecture. Take care. Allah Hafiz.